Hey guys, welcome to the 25th lecture of the chapter Body Fluids and Circulation. I am हरीशु कुमार और इस लेक्चर में हम हार्ट साउंड्स के बारे में पढ़ने वाले। तो चलो ये लेक्चर शुरू करते हैं। तो हम बात करने वाले हार्ट साउंड्स के बारे में। सुनिएगा, ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल, हर कार्डियक साइकिल के समय, ठीक है, टू प्रोमिनेंट साउंड्स आर प्रोड्यूस्ड। दो तरह के इंपॉर्टेंट साउंड्स प्रोड्यूस्ड होते हैं। ये होते हैं लब एंड डप। These lub and dub sounds of the heart can be heard with the help of an instrument called स्टेथोस्कोप। ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है स्टेथोस्कोप, आपने देखा ही होगा जब आप डॉक्टर को विजिट करने गए होगे, तबीयत तबीयत खराब होगी आपकी, तो आपने देखा होगा डॉक्टर के पास गर्दन पे ये ऐसा स्टेथोस्कोप होता है जो डॉक्टर पहन के चलते हैं, और वो आपके हार्ट के साउंड को इसी इंस्ट्रूमेंट से सुनते हैं। और आपका हार्ट का साउंड क्या है? लब एंड डब। कब प्रोड्यूस्ड होता है? ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। ठीक है, ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल, यानी कि जितना हार्ट बीट उतना बार आपको लब डब सुनाई देगा। ठीक है, अब जानते हैं लब और डब साउंड के बारे में। ये मैं आपको बता के आया हूँ पहले से ही, बट यहाँ और अच्छे से समझ लेते हैं। इस ग्राफ को देखिए, यहाँ पे लब साउंड के इंटेंसिटी को दिखाया गया है कि कितना इंटेंसिटी है और इसका टाइम कितना होता है। ठीक है, कंपैरिजन टू डब। देखिएगा, ये बहुत ही डल साउंड होता है। ठीक है, इसकी इंटेंसिटी, लब की बात करें तो बहुत डल होता है, इसकी इंटेंसिटी या फिर पिच उतनी ज्यादा नहीं होती, बट ये लंबे समय के लिए होता है, प्रोलॉन्ग्ड। ठीक है, 0.15 सेकेंड के लिए टाइम देखो लंबा ज्यादा ले रहा है लब साउंड। लेकिन वही डब साउंड की बात करें तो ये कम टाइम लेता है। ठीक है, कम टाइम लेता है, शॉर्टर टाइम। ठीक है, शार्प होता है, इंटेंसिटी ज्यादा होती है, इसीलिए ये हाई पिच्ड होते हैं। ठीक है, हाई पिच्ड होते हैं। थोड़ा ऊपर चला जाता हूँ। ओके, हाई पिच्ड होते हैं, 0.1 सेकेंड शॉर्टर टाइम होता है डब साउंड का इन कंपैरिजन टू लब। तो लब आपको कैसा? धीरे से सुनाई देगा। ठीक है, लब, लेकिन लब आपको लंबे समय के लिए सुनाई देगा। वहीं डब जो होता है ये शार्प होता है, हाई इंटेंसिटी होता है, और डब कम समय के लिए होता है। तो इस तरीके से लब डब, लब डब, लब डब, इस तरीके से हार्ट का साउंड होता है, लब डब। ठीक है, चलिए आगे देखिए। एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बिगिनिंग में, शुरू में आपको सुनने को मिलेगा लब साउंड। जब ये जो वेंट्रिकल्स है कॉन्ट्रैक्ट होने वाले होते हैं, जो वेंट्रिकल्स है नीचे, ये जब कॉन्ट्रैक्ट होने वाले होते हैं, ठीक है, तो बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल कॉन्ट्रैक्ट होने वाले रहते हैं, तो आपको पता है वेंट्रिकल्स में जो प्रेशर होती है वो ज्यादा हो जाती है, वेंट्रिकुलर प्रेशर बढ़ जाता है, जिसके कारण से जो एवी वैल्व्स होते हैं, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वैल्व्स, ये क्लोज हो जाते हैं, क्लोज हो जाते हैं। तो जब क्लोज होंगे, जैसी एवी वैल्व्स क्लोज होंगे, तभी आपको ये लब साउंड सुनाई देगी। ठीक है, लब साउंड इज कॉज्ड बाय द क्लोजर ऑफ एवी वैल्व्स एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। वहीं डब साउंड की बात करें तो एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल या जॉइंट डायस्टोल, इनके बिगिनिंग में आपको डब साउंड सुनाई देगा, कॉज्ड बाय क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनर वैल्व्स। ठीक है, जैसी वेंट्रिकल रिलैक्स होने वाला होता है, देखो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट हुआ, एवी वैल्व्स क्लोज हुई, आपको लब साउंड सुनाई दिया। वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्ट हुआ तो वेंट्रिकुलर से जो ब्लड था, स्ट्रोक वॉल्यूम आपको पता है 70 ml, वो वेंट्रिकल से बाहर गया। ठीक है, राइट वेंट्रिकल से ब्लड गया पल्मोनरी आर्टरी में, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड गया एओर्टा में। ठीक है, तो जब वेंट्रिकल से ब्लड गया तो फिर वेंट्रिकल क्या था? वो रिलैक्स हुआ, कॉन्ट्रैक्टेड था। अब वेंट्रिकल से ब्लड बाहर गया है, तो जो वेंट्रिकल है वो रिलैक्स होगा। जब वेंट्रिकल रिलैक्स होगा तो उसी समय क्या होगा? जो सेमिल्यूनर वैल्व्स थे, वेंट्रिकुलर रिलैक्स हो रहा है, वेंट्रिकुलर प्रेशर घट रहा है, और जो सेमिल्यूनर वैल्व्स है वो तब क्लोज हो जा रहे हैं। ठीक है, ताकि बैक फ्लो ऑफ ब्लड ना हो जाए वापस से वेंट्रिकल के अंदर। सेमिल्यूनर वैल्व्स कौन? बोलो। पल्मोनरी आर्टरी के ओपनिंग पे जो वाल्व होता है, पल्मोनरी सेमिल्यूनर वाल्व। एओर्टा के ओपनिंग में जो वाल्व होता है, एओर्टिक सेमिल्यूनर वाल्व। तो ये दोनों सेमिल्यूनर वाल्व बंद हो जाते हैं, ताकि वेंट्रिकल से जो ब्लड बाहर गया है ना, वो फिर से वेंट्रिकल में ही ना आ जाए, बैक फ्लो ना हो जाए। ठीक है, तो दोनों वाल्व बंद होंगे, सेमिल्यूनर वाल्व्स। ठीक है, जैसी सेमिल्यूनर वाल्व्स बंद होंगे तो उसके वजह से डप साउंड सुनाई देगा आपको। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड।
प्यारे स्टूडेंट्स, हार्ट साउंड को समझते हैं कार्डियक साइकिल के फिगर के थ्रू। ठीक है, ये आपके सामने कार्डियक साइकिल का पूरा फिगर है। आपको पता है ये चक्का जो व्हील वाला डायग्राम है, इसको हमने पहले भी देखा है। बाहर वाला जो चक्का है ये एट्रिया के इवेंट को शो कर रहा है, और अंदर वाला जो चक्का है वो वेंट्रिकल के इवेंट को शो कर रहा है कि कार्डियक साइकिल के समय एट्रिया और वेंट्रिकल में क्या क्या हाल होता है। तो बाहर वाला चक्का एट्रिया के लिए, अंदर वाला चक्का वेंट्रिकल के लिए। आपसे अगर मैं पूछूं व्हाट इज द ड्यूरेशन ऑफ कार्डियक साइकिल, तो आप बोलोगे सर 0.8 सेकेंड। ठीक है, 0.1 से लेकर 0.8 सेकेंड के बीच में एक कार्डियक साइकिल पूरा हो जाएगा, यानी कि एक हार्ट बीट आपको सुनने को मिलेगा। एक हार्ट बीट का ड्यूरेशन 0.8 सेकेंड, यानी कि एक कार्डियक साइकिल का ड्यूरेशन 0.8 सेकेंड। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया, देखो यहाँ पे एट्रियल सिस्टोल का ड्यूरेशन है 0.1 सेकेंड से 0.2 सेकेंड, यानी कि एट्रिया सिस्टोल, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है मात्र 0.1 सेकेंड के लिए, 0.1 से 0.2। उसके बाद तो एट्रिया रिलैक्स करता है, एट्रियल डायस्टोल आ जाता है। ठीक है, तो 0.1 से 0.2 यानी कि 0.1 सेकेंड के लिए एट्रियल सिस्टोल आपको देखने को मिला, जहां की एट्रिया ने कॉन्ट्रैक्ट किया। एट्रियल सिस्टोल ड्यूरेशन 0.1 सेकेंड। और इस समय जब आपको पता है एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो एट्रिया से ब्लड जाता है वेंट्रिकल में। वेंट्रिकुलर की फीलिंग होती है, किससे फीलिंग होती है? ब्लड से। वेंट्रिकल के अंदर ब्लड जाता है, और यहाँ पे वेंट्रिकुलर फीलिंग एक्टिव है, क्योंकि एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट किया तब जाके ब्लड वेंट्रिकल में गया। तो हम कहते हैं वेंट्रिकुलर फीलिंग एक्टिव है। ठीक है, एक्टिव वेंट्रिकुलर फीलिंग। अब देखिए 0.2 सेकेंड से देखिए वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू होता है। ठीक है, और ये 0.5 सेकेंड, यानी कि 0.3 सेकेंड के लिए 0.2 से 0.5, तो कर लो 0.5 माइनस 0.2, 0.3 सेकेंड के लिए वेंट्रिकल जो है ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, वेंट्रिकुलर सिस्टोल देखने को मिलता है, और इस समय इजेक्शन ऑफ ब्लड होता है। आपको पता है राइट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है पल्मोनरी आर्टरी में, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड जाता है एओर्टा में। अब सुनिएगा, जब ये वेंट्रिकल वेंट्रिकल जो है, जब ये वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है, वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करने वाले होंगे, तो उस समय क्या होगा बताओ? वेंट्रिकल का जो प्रेशर होगा वो बढ़ेगा, वेंट्रिकुलर प्रेशर है वो बढ़ेगा, क्योंकि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करने वाला है, तो वेंट्रिकुलर प्रेशर बढ़ेगा। वेंट्रिकुलर प्रेशर बढ़ेगा तो जो एवी वाल्व है वो क्लोज हो जाएंगी। ठीक है, ऊपर में जो एवी वैल्व थी ये क्लोज हो जाएंगी। जैसे ही एवी वैल्व क्लोज होंगी तो आपको कौन सा साउंड सुनाई देगा? लब। लब इज द फर्स्ट हार्ट साउंड। आपको पहला कौन सा साउंड सुनाई देगा? लब या डप? लब सुनाई देगा पहले। ठीक है, और जैसे ये एवी वैल्व क्लोज होती है, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने वाले होते हैं, तो उस समय एसएल वैल्व जो है वो खुल जाती है, क्योंकि आपको पता है वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो राइट वेंट्रिकल से पल्मोनरी सेमिल्यूनर वेल्व से होते हुए पल्मोनरी आर्टरी में ब्लड जाएगा। लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टिक सेमिल्यूनर वेल्व से होते हुए ब्लड एओर्टा में जाएगा, तो सेमिल्यूनर वेल्व ओपन हो जाती है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा था, सॉरी, हाँ अब देखो, एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने वाला रहेगा तो उसी समय आपको ये लब साउंड सुनाई देगा, बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ एवी वेल्व्स। ठीक है, और आपको एक और चीज पता है, एक और चीज पता है, एन डायस्टोलिक वॉल्यूम, यानी कि वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड भरा हुआ था। ठीक है, वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड आके भर गया, अब वेंट्रिकल का सिस्टोल होने वाला है। किसी भी चीज में ब्लड कब भरता है? जब वो रिलैक्स्ड हो। तो वेंट्रिकल रिलैक्स रहा होगा शुरुआत में, तभी तो उसमें ब्लड आके भर रहा होगा। ठीक है, ब्लड आके भर रहा था, वेंट्रिकल रिलैक्स था। ओके, अब फिर उसके बाद अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है, तो वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होने से पहले वेंट्रिकल के अंदर कितना ब्लड था? ठीक है, अब तो कॉन्ट्रैक्ट होगा, राइट, कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है, तो अभी वेंट्रिकल के अंदर कितना ब्लड है? 120 ml, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम जिसको हम कहते हैं, यानी कि वेंट्रिकल डायस्टोल का एंड होने वाला है, वेंट्रिकल का रिलैक्सेशन अब खत्म हो गया, क्योंकि वेंट्रिकल अब कॉन्ट्रैक्ट करेगा। ठीक है, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन के समय, ठीक है, 120 ml ब्लड वेंट्रिकल के अंदर प्रेजेंट होता है, दिस इज एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, यानी कि डायस्टोल वेंट्रिकुलर या फिर जॉइंट डायस्टोल आप बोल लो, उसका क्या है? एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम है ये मैं आपको बता के आया हूँ एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम क्या होता है, राइट। चलिए, कितना होता है? 120 ml होता है। और राइट, आगे देखिए सेकेंड हार्ट साउंड आपको कब सुनाई देगा?
एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिक्यूलर डायस्टोल या जॉइंट डायस्टोल। यहां से देखो, यहाँ पे तो आप सॉरी हाँ, यहाँ पे तो आपका वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म हो गया, राइट। अब यहाँ से शुरू हो रहा है क्या, वेंट्रिकुलर डायस्टोल, या फिर मैं कह सकता हूँ जॉइंट डायस्टोल। ये पूरा क्या है आपको पता है, जॉइंट डायस्टोल है जेडी। इस समय वेंट्रिकल भी रिलैक्स्ड है, डायस्टोल स्टेट में एट्रिया भी रिलैक्स्ड है, तो हम कहते हैं जॉइंट डायस्टोल। तो एट द बिगिनिंग ऑफ जॉइंट डायस्टोल या वेंट्रिकुलर डायस्टोल क्या होता है, देखो जो एसएल वाल्व होती है वो क्लोज हो जाती है। क्यों? क्योंकि वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म हुआ है। वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म हुआ है तभी तो वेंट्रिकुलर डायस्टोल शुरू हुआ है। ठीक है, तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म हुआ, वेंट्रिकल से सारा ब्लड चला गया सेमिलुनर वाल्व से होते हुए, राइट वेंट्रिकल से चला गया पल्मोनरी आर्टरी, लेफ्ट वेंट्रिकल से चला गया एओर्टा। अब वापस बैक फ्लो ना हो जाए, ठीक है, वापस कहीं वेंट्रिकल में ब्लड ना आ जाए, फिर वेंट्रिकल से तो बाहर गया, अब बैक फ्लो ना हो जाए, इसीलिए जो एसएल वाल्व होती है ना वो क्लोज हो जाती है। ठीक है, एसएल वाल्व क्लोज हो गई, तो जैसे ही एसएल वाल्व क्लोज हुई आपको सेकेंड हार्ट साउंड डब सुनाई देगा। ठीक है, कब डब कब सुनाई देता है, एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल या जॉइंट डायस्टोल कॉज्ड बाय द क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वाल्व। ठीक है, बैक फ्लो ऑफ ब्लड ना हो जाए वेंट्रिकल में, इसलिए सेमिल्यूनर वाल्व को बंद कर दिया जाता है। जैसे ही सेमिल्यूनर वाल्व बंद हुआ आपको ये डप साउंड सुनाई देगा। ठीक है, चलिए मैं वापस नीचे आ जाता हूँ अब सुनिए, अब क्या होगा देखिए, अब जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है ये कि एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम क्या होता है, बताइए। 120 ml मैंने सही लिखा है या गलत लिखा है? मैंने गलत लिखा है। एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम का मतलब क्या, सिस्टोल वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म हुआ है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल का एंड आ गया, उस समय वेंट्रिकल के अंदर कितना ब्लड है, एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम कितना ब्लड। देखो आपको पता है जो वेंट्रिकल्स होते हैं उसके अंदर कॉन्ट्रैक्शन होने से पहले, जस्ट कॉन्ट्रैक्शन होने से पहले 120 ml ब्लड था। कॉन्ट्रैक्शन पूरा हो गया, आपको पता है जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन पूरा हुआ तो हर वेंट्रिकल से, ईच वेंट्रिकल से 70 ml ब्लड वेंट्रिकल से बाहर चला जाता है, ईच वेंट्रिकल से, जिसे हम कहते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। स्ट्रोक वॉल्यूम तो 120 ml कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के शुरुआत में, मतलब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के शुरुआत में वेंट्रिकल में इतना ब्लड था, -70 ml। आफ्टर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन 70 ml ब्लड बाहर चला गया वेंट्रिकल के, ठीक है, जिसे हम स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं। तो 50 ml ब्लड बचेगा आपके वेंट्रिकल में। जब वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन पूरा हो जाएगा तो वेंट्रिकल में 50 ml ब्लड बचेगा, तो यहाँ पे मैंने 120 गलत लिखा है, यहाँ 50 ml होगा। एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम 50 ml होगा। आप टेंशन मत लो, मैं जब आपको टेलीग्राम पे नोट्स दूंगा तो वहां पे मैं करेक्ट कर दूंगा इस चीज को। वैसे भी आपको पता है ये गलती मैं बहुत बार करता हूँ, लेकिन मैं हमेशा आपको पढ़ाते समय, क्योंकि जब मैं टाइप करता हूँ ना यार, तो सब काम तो मैं अकेले करता हूँ ना, तो इतना कुछ रहता है कि इधर एक आध जगह कहीं ना कहीं गलती होता है, और फिर जब मैं पढ़ाने बैठता हूँ ना तब मुझे पता चलता है अरे ये तो गलती लिखा है मैंने। और फिर लेक्चर को, फिर इतना लंबा लेक्चर रिकॉर्ड किए, फिर इसको फिर डिलीट करके नया लेक्चर, बहुत दिमाग खराब होता है। ठीक है, तो मैं आपको ना टेलीग्राम पे जो नोट्स है उसको अपडेट करके आपको दूंगा, तो टेंशन मत लो। ठीक है, चलिए आगे देखिए। तो यहाँ देखिए फिर उसके बाद क्या आपको पता है, बिगिनिंग बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल या जॉइंट डायस्टोल, तो इसके बाद आपको पता है यहाँ से फिर क्या जॉइंट डायस्टोल आ जाने वाला है। ये पूरा का पूरा इलाका किसका है, जॉइंट डायस्टोल का है। ठीक है, जो कि कितने देर के लिए होता है, 0.4 सेकेंड के लिए। ठीक है, 0.4 सेकेंड के लिए। और इस समय आपको पता है वेंट्रिकुलर फिलिंग होती है। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या हुआ था, एसएल वाल्व जब क्लोज हुआ था तो एवी वाल्व खुल जाता है, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन पूरा हो गया, जो एसएल वाल्व था ये क्लोज हो गया, और एवी वाल्व खुल जाता है, क्योंकि फिर देखो वेंट्रिकुलर का जो कॉन्ट्रैक्शन था वो पूरा हो गया, अब वेंट्रिकल रिलैक्स हो गया। यानी कि कोई भी चीज में खून कब आता है, जब वो रिलैक्स है। तो वेंट्रिकल रिलैक्स हो गया तो फिर वेंट्रिकल में खून आएगा ना, क्योंकि भाई कार्डियक साइकिल तो फटाफट चल रहा है, 0.8 सेकेंड में कार्डियक साइकिल हो जा रहा है, राइट, कंप्लीट। तो वेंट्रिकल से जैसे ही सारा ब्लड बाहर गया, वेंट्रिकल मस्त रिलैक्स, तो वापस भेजो वेंट्रिकल में खून। वेंट्रिकल में खून कहाँ से आता है, एट्रिया से आता है। एट्रिया से वेंट्रिकल में कैसे खून आता है, एवी वाल्व के थ्रू आता है। तो एवी वाल्व को खोलना पड़ेगा ना आपको फिर। ठीक है, क्योंकि अब तो देखो
वेंट्रिकुलर डायस्टोल आ रहा है, वेंट्रिकल रिलैक्स हो गए हैं। ठीक है, वेंट्रिकल में खून पहुंचाना है तो एवी वाल्व को खोल दो, एट्रिया से ही तो खून आएगा, तो एवी वाल्व खुल गया। एवी वाल्व खुल गया तो एवी वाल्व से होते हुए, एट्रिया से होते हुए वेंट्रिकल में फिर ब्लड आ गया, और वेंट्रिकुलर फीलिंग जो हुई जॉइंट डायस्टोल के समय, इसे हम कहते हैं पैसिव वेंट्रिकुलर फीलिंग। क्योंकि जॉइंट डायस्टोल के समय वेंट्रिकल की जो फीलिंग होती है, उस समय एट्रिया एट्रिया कोई कॉन्ट्रैक्शन नहीं करता है। ठीक है, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करे और फिर खून वेंट्रिकल में जाए तो हम कहते हैं वेंट्रिकुलर फीलिंग एक्टिव हुई है। लेकिन जब एट्रिया रिलैक्स्ड है और वेंट्रिकल में ब्लड आ रहा है, जो कि जॉइंट डायस्टोल के समय होता है, ये चीज मैं आपको समझाया था, तो उस समय वेंट्रिकुलर फीलिंग कैसी होगी? पैसिव होगी, पैसिव वेंट्रिकुलर फीलिंग। ठीक है, चलिए, तो आई होप आपको हार्ट साउंड्स में अब कोई यहाँ से तो डाउट नहीं आना चाहिए। ठीक है, मैं आपको एक चीज हमेशा कहता हूँ, देखो जब भी हम एक्सक्यूज मी, मैं इंपॉर्टेंट बात बोलने जा रहा था, कफ हो गया, खांसी आ गया। मैं आपको हमेशा एक चीज कहता हूँ कि जब भी हम चैप्टर के एंड में हो ना, तो शुरू वाली चीजें आपको अच्छे से आनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि अगर आप पुराने लेक्चर्स देखो, हम लोग लेक्चर 25 में आ गए, यानी कि बहुत सारी चीजों को हमने पहले डिस्कस कर लिया है। ठीक है, तो पुराने लेक्चर्स अगर आपने नहीं देखे हैं, तो आगे के लेक्चर्स आपको नहीं आएंगे समझ में ठीक से। तो हमेशा अपडेटेड रहिए। ठीक है, ओके। बाद के जो लेक्चर्स आप देखने आएंगे, मेक श्योर कैसे चिल मारने के लिए, इंजॉय करने के लिए लेक्चर मत देखिए। ठीक है, ये किसी यूट्यूबर का वाइन नहीं है, बीवी की वाइन्स या हर्ष बेनीवाल जी का वाइन्स। वैसे बीवी की वाइन्स तो आप देखते ही होगे, मस्त लगता होगा आपको। मैं भी देखता हूँ, अब तो खैर वो टीवी सीरीज बनाने लगा। चलिए ठीक है, तो आई होप आपको ये लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा, और मेरा खांसी ठीक ही नहीं हो रहा। मैं भी जा रहा हूँ पानी पी के सोने, रात हो गया, कितना टाइम हो गया? ज़्यादा नहीं, 12 ही बजा, 1-2 घंटे बाद सो जाएंगे। ठीक है, तो चलो, फिर मिलता हूँ मैं आपसे अगले लेक्चर ऑफ बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन में। तब तक के लिए बाय, थैंक यू, गुड नाइट, टेक केयर।